मैचेस हो गए क्या भाई? अभी ड्राई रन ही नहीं हुआ है, तो ड्राई रन होने दो पहला, फिर मैचेस देखते हैं। बट लाइक क्या है, देखो जेली भाई बैठे ऊपर। आज नेट चल रहा है कि नहीं? आज तुम्हें बता तो हुए, किसी दिखेगा क्या? दिखा दूँ कितना नेट चल रहा है, बता दूँ भाई? बहुत बहुत प्यारा नेट चल रहा है। यही है हमारी, ये क्या टीम है मेरी? 1 2 ये 1 है 3। नई टीम है हमारी भाई, ड्राई रन के लिए टीम होती है। होटल पे नहीं, कोई भी नहीं आया नहीं। पिंग हाई है आई थिंक, हाँ, बट अभी बता नहीं सकते, तो होने दो इनका इवेंट, लेट्स सी कैसा जाता है कैसा नहीं आता। मैच स्टार्ट टाइम 2:30 बजे का दिए थे, बट अब शायद 3 या 4 हो जाएगा। एक्टर भाई आईजेलिंग करने का सपना ही रहेगा। हाँ वे अक्षर सही वाला वे भाई, अब नहीं करने वाला आईजेलिंग में, हो गया मैं मन बढ़िया। ओमेगा अगला इवेंट तो आईजेलिंग का है। आ जाओ वापस, कुछ नहीं हो रहा तो। अबे हाँ भाई, सच क्या बर्थडे बनाते अच्छे से। कब है बर्थडे? कल है। क्या बात कर रहे तो क्या बर्थडे का व्लॉग बनेगा? बर्थडे का व्लॉग नहीं बन सकता, सॉरी। बन जाएगा भाई, नहीं बन सकता, पूरा अनफिल्टर्ड व्लॉग। अनफिल्टर्ड व्लॉग। बर्थडे का व्लॉग तो नहीं बन सकता, वो भी इसके बर्थडे का तो बिल्कुल नहीं बन सकता। टीम सोल में आप थे, वहाँ पे सब बढ़िया चल रहा था, एंड देन अभी आप कार्निवल गेमिंग में हो, बूट कैंप शिफ्ट एंड एवरीथिंग। सो ये कैसे सारी चीजें चली? क्योंकि मैं तो देख रहा हूँ कि कुछ खास ज्यादा फर्क नहीं आया होगा, क्योंकि वही कोच वही प्लेयर्स, यहाँ पर भी वो सेम चीज। तो वाज देयर एनी डिफरेंस दैट यू सॉ? जो पब्लिक का प्यार है उसमें आपने कुछ चेंज महसूस किया, कुछ भी ऐसा जो आपको लगा? आई फील कि मतलब मैं जब सोल में था, मेरे को लोग जितने सपोर्ट करते थे उतने अभी भी कर रहे हैं। मेरे हिसाब से थोड़े कम हो गए आई थिंक, क्योंकि वो सोल का नाम मेरे को पता है कितना वैल्यूएबल होता है। क्योंकि मेरे को पता है, मैं सोल को स्टार्टिंग से देख रहा था, तो मेरे को पता है यार, मतलब सोल से एक प्यार होता है। तो मे भी थोड़ा कम हुआ वो, बट आई डोंट थिंक इतना हुआ है कि मतलब मेरे को ध्यान दे रहा है। क्योंकि रिसेंटली एक लैन खेला तो मेरे को लगा कि मतलब अभी भी है होता हुआ। देखते हैं किस प्रकार से प्रदर्शन यहाँ इन सब खिलाड़ियों का रहता है। एंड दिस इज वेयर वी आर सीइंग द फ्लाइट पाथ, इट विल बी कमिंग इन फ्रंट ऑफ अस। इंटरनेट का सीन था। यस सर। इंटरनेट लगा, शॉर्ट हो गया। टाइप सी पे ईयरफोन का सीन आ रहा हाँ। था, यूएसबी वाले ईयरफोन मंगा दिए, शॉर्ट हो गया। हाँ ये इंटरनेट शॉर्ट, ईयरफोन शॉर्ट, एटलीस्ट 5-6 गेम हो जाएंगे तो काफी। भाई मुझे वही लग रहा है कि अब 3 गेम करके करा के खत्म कर देना चाहिए। अभी तो इवनिंग है, 5-6 गेम तो आराम से होंगे। सोमला बाबू ये बताओ हमें कि क्या सीन हो रहा है? इतना बड़ा तुम्हारे पे हेडफोन पड़ा है, अपने हेडफोन से खेलो। मैंने सुना अलाउ कर देंगे तो मैं जरूर खेल लूंगा। अलाउ कर दे। बट गाइस ये वो बंदा है जिसको ऑलमोस्ट एक बार हमने गॉड लाइक भेज दिया था। ऑलमोस्ट भेज दिया था ना, याद है? जाने दो, विवाद हो जाएंगे, पुरानी बात। ये है आईको इंडिया ओनर का भाई क्या कह दिया भाई? तुम्हें इतना बड़ा निपुण सर है। हो तो गया फाइनली लास्ट ड्राई रन। बस सब कह रहे हैं कि अभी ईयरफोन की बीटी चल रही है, वो आ गया, अभी आ गए। चलो भाई सारे आ गए, सब आ गए भाई। क्या ये स्प्लिटर से स्प्लिटर लग गया एंड ये फैन के खेलो, साउंड एकदम परफेक्ट है। चलो फिक्स कर दिया। होपफुली ऑल द बेस्ट गाइस। चल रहा है तुम लोगों का प्रॉपर? ठीक ही चल रहा है अभी तो। चलो अच्छा यार, आवाज कम आ रही है। कोई नहीं, होपफुली सही चलेगा अब। क्या चल रहा है? चल रहा है, ठीक चल रहा है। कैमरा खोल ले तो शर्म आ जाती है। ठीक चल रहा है। शर्म आए, इतना भी सुंदर नहीं दिखता तू अब। हाँ भाई कितनी पिंग? दिखा रहा हूँ मैं, रुक जाओ। एसएस लिया था ना इसने। ये ब्रो ये हैप्पी बर्थडे कोच साहब, आईको लैंड के लिए ऑल द वेरी बेस्ट, ऑल पॉजिटिव वाइब्स, ऑल द वेरी बेस्ट। थैंक यू सो मच। आयोगी बाबा जी को प्रणाम। एमएस कहां है? धन्यवाद। दिख रही है क्या? हाँ दिख रही है। तो एक्सप्लेन करेगा क्या हुआ लैंड पे? ओ माय गॉड, क्या हुआ लैंड पे गाइस? कुछ नहीं यार, चिल मार अगर 7-7 मैचेस होंगे ब्रो, अभी कुछ नहीं पता इसके बारे में। 7 मैचेस, 8 मैचेस, 9 मैचेस, किसी को कुछ नहीं पता कि क्या हुआ क्या नहीं होगा। पिंग इशू सॉर्ट हुआ था क्या? पिंग इशू सॉर्ट नहीं हुआ था अभी तो आज मैच नहीं हुआ ब्रो। वही है तो गाइस सीन ऐसा है कि फोन चोरी कभी हुआ ही नहीं। पहला चोरी नहीं, गुम या चोरी कभी नहीं हुआ। ये है मेरा मैनेजर। वाह, ये बंदा है मेरा लैन का मैनेजर। तो मेरा सारा डिवाइस और लाइक ईयरफोन वगैरह जो भी रहता है मैं इस मेरे मैनेजर भाई को देता हूँ, ठीक है? तो मैं खेलने बैठा, अब बैठने के बाद मैं पूछता हूँ भाई मेरा फ़ोन क्या है, मुझे खेलना है। तो ये बंदा बोलता है आयोगी भाई के पास है। तो मैंने बोला ठीक है, आयोगी भाई को मैं कॉल करता हूँ। आयोगी भाई बोलते जोकर के पास है। ये दोनों आपस में लड़े आ रहे हैं कि भाई मैंने तुमको दिया था, तुमने मेरे बैग से लिया था। और फिर ये बोलते मैंने तेरा डिवाइस लिया था, मैंने उसका डिवाइस ही नहीं लिया था। तो ये सारी बकचोदी तो चल रही है। इवन डिवाइस बैग पे पड़ा है, और उस बैग को कितने बंदों ने चेक किया था? माई भाई अक्की 2-3 बंदों ने चेक किया था। एक बैग
बैग में सारे डिवाइस निकल चुके हैं, एक ही डिवाइस है, मतलब एक ही डिवाइस एक बैग के अंदर है, 3-4 बंदे वो बैग चेक कर रहे हैं और फिर भी इनको नहीं मिल रहा है। तो सोचो कितने गंवा रहे हैं लोग। ये रहा गाइस, लॉस्ट एंड फाउंड। IQ New 9 Pro